आज हम जाएंगे सापुतारा। ये आ गया हमारा स्पेशल पराठा। नेचर के बीच में से होकर नेचर देखने जा रहे हैं। गिरा धोध वाटरफॉल पे आ चुके हैं। अभी आगे सापुतारा हमारा अराउंड 50 किलोमीटर है। एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं जो कि हमने रील्स में काफी देखा है। पैसे फाड़े। चढ़े थे ऊपर टॉप, 4 टॉप हमने पार कर लिए, सबसे ऊंचे टॉप पे आ गए थे। बोटिंग वगैरह होती है वो, लेकिन अभी शायद बंद है वो। दीवाना होता है, मस्ताना होता है, ओ पश्चिम नारा धरणी पूरब नौका जुड़ो। गाइस तो चलिए हो गई है अभी हमारी मॉर्निंग। तो आज हम जाएंगे सापुतारा। आपको वो भी दिखाते हैं। अभी हम लोग उठ के फ्रेश हो चुके हैं, रेडी हो चुके हैं सभी। अभी खाना खा रहे हैं, खाना खाने के बाद सीधा निकलेंगे सापुतारा के। ये आ गया हमारा स्पेशल पराठा और यहाँ पे अभी चाय नाश्ता चल रहा है। अभी निकल रहे हैं हम सापुतारा के लिए। अभी हम लोग आ चुके हैं इनकी फैक्ट्री पे। यहाँ पे इनकी फरसाण की फैक्ट्री है, तो हम अभी वहाँ पे आए हैं। फिर यहाँ से निकलेंगे हम सापुतारा के लिए। तो अभी हम लोग यहाँ पर वाटरफॉल देखने के लिए जा रहे हैं। पीछे हैं, हाँ तभी थोड़ा आगे जाना है। अभी टिकट ले रहे हैं, वहाँ पे टिकट ले लेंगे फिर निकलते हैं वाटरफॉल देखने के लिए। यहाँ पे ये रहा यहाँ का टिकट काउंटर। हम लोग यहाँ से टिकट ले लेंगे, फिर नेचर के बीच में से होकर जाएंगे वाटरफॉल देखने के लिए। इस रास्ते से हम जाएंगे, जो कि पूरे रास्ते यहाँ पे छोटे छोटे स्टॉल लगे हुए हैं। नेचर के बीच में से होकर नेचर देखने जा रहे हैं। अभी हम सापुतारा में एंटर नहीं हुए हैं, उसके पहले एक वाटरफॉल है वो देखने आए हैं। अभी नीचे की तरफ जा रहे हैं, देखते हैं। हम अभी गिरा धोध वाटरफॉल पे आ चुके हैं। फोटो क्लिक करने के लिए अच्छी स्पॉट ढूंढ रहे हैं, जगह ढूंढ रहे हैं। वहाँ पे रश बहुत ज़्यादा है, मज़ा नहीं आ रहा। हाँ। अब देखते हैं यहाँ से फ़ोटो कैसी आती है। इंस्टाग्राम पे मैं पोस्ट करूँगा, फ़ोटो आपको दिखाऊँगा। हाँ। तो चलिए गाइस अभी यहाँ से चलते हैं। अभी आगे सापुतारा हमारा अराउंड 50 किलोमीटर है। अभी भी 50 किलोमीटर बाकी है अभी सापुतारा। ये तो बीच में एक स्पॉट था गिरा धोध करके, वहाँ पे वाटरफॉल देखने के लिए रुक गए थे हम। अभी उस तरफ गाइस पब्लिक ज़्यादा है और इस तरफ अभी पुलिस ने रिस्ट्रिक्शन लगा दी है। आगे पूरा रोप से रास्ता बंद कर रखा है क्योंकि पानी का लेवल यहाँ पे बढ़ सकता है, इसीलिए। तो चलिए मिलते हैं सापुतारा जाके।
golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels. गाइस सापुतारा पहुंच गए हैं काफ़ी देर के बाद। सुबह के हम निकले थे सापुतारा आने के लिए, लेकिन स्टॉप करके Catching a crazy love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Hey, I'm never the same. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time. गाइस तो ये आ गए हम सापुतारा, गुजरात का तारा सापुतारा। अभी हम आगे की तरफ जा रहे हैं। यहाँ से हम जा रहे हैं क्योंकि भीड़ तो नहीं, लेकिन करण भाई हमको कोई हिडन प्लेस दिखाने लेके जा रहे हैं, तो वहीं पे जा रहे हैं बस अभी। Whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my hand. I know you always हमें जाना है अभी ऊपर टॉप पे। अभी हम पहाड़ चढ़ के धीरे धीरे ऊपर जाएंगे। पप्पू को हम उल्लू बना के थोड़ा आगे करके बुला रहे हैं। ये फंस गया सीएम। आगे करके बुला रहे हैं। understand. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. अभी हम एक एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं जो कि हमने रील्स में काफ़ी देखा है। एक डाली लेंगे पेड़ की, वो उस तरफ डालेंगे, वापस आती है कि नहीं देखते हैं अभी। ये तोड़ लेते हैं। Bring me into golden sunlight. आओ गए If I'm going with you, I know देखते we'll हैं get गाइस वापस आती है कि नहीं अभी। ये पैसे पाड़े पैसे पाड़े मस्त डाली पत्तू वाली चाहिए, वहाँ पत्ती वाला। टॉप व्यू नहीं, अभी टॉप व्यू नहीं, अभी ऊपर जाना है। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन हो रहा है। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। तो हम और ऊपर जाते ही जा रहे हैं, ऊपर का ऊपर। चलो टॉप का भी टॉप। अभी उस टॉप पे जाने वाले थे, फिर इस टॉप पे आए, अब टॉप का भी टॉप ऊपर। बस चढ़ते ही जाएंगे। A few moments later. गाइस ये जा रहे हैं वापस नीचे की तरफ। चढ़े थे ऊपर टॉप, 4 टॉप हमने पार कर लिए, सबसे ऊंचे टॉप पे आ गए थे। अब हम चलते हैं नीचे की तरफ क्योंकि अंधेरा भी हो रहा है अभी, और शायद बारिश भी आएगी। ऊपर बारिश आएगी, क्या लगता है? इंशाल्लाह बारिश आ जाए तो थोड़ा क्या प्लान सक्सेस हो जाए हमारा। बाकी फिर भी सक्सेस ही है। मज़ा आया ऊपर, बहुत मजा आया।
गाइस हम 8-10 लोग ही आए थे ऊपर, पप्पू और अम्मी नहीं आए क्योंकि थक गए थे। सिर्फ हम लोग ही आए थे, 7-8 लोग। गाइस ये रहा ऑपोजिट, इस तरफ पूरी खाई और इस तरफ है नीचे बोटिंग वगैरह होती है वो, लेकिन अभी शायद बंद है वो बोटिंग वगैरह, रुपये वगैरह वहाँ पे इस तरफ जो लाइटिंग दिख रही है वहाँ पे होती है। बारिश नहीं है तो क्या गाइस, पब्लिक का मारा भी कम है, रश कम है यहाँ पे, बारिश नहीं है तो। वैसे ये बारिश में यहाँ पे पूरा फुल हो जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, मज़ा आया। लोग अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना भूलना मत। अभी देखते हैं आगे और कहाँ जाते हैं। गाइस तो फाइनली आ गए हम नीचे आ गए हम पहाड़ पे से। अब यहाँ से जाएंगे मेन पॉइंट पे और मेन पॉइंट से जाएंगे सीधे हम नीचे अब घर पे। अभी मैगी खा रहे हैं, मैगी खाने के बाद निकलेंगे अब घर की तरफ। 1 hour later. अंधेरा हो चुका है चारों तरफ, आप देख सकते हो पीछे भी। अभी हमने सिंगिंग भी की और यहाँ पर आखिर में मैगी के साथ हम हमारा डे एंड कर रहे हैं। कैसा रहा सबका? एक नंबर। आखिर में सबको गाइस वाइब चेंज हो गई पूरी। पप्पू मजा आई? ऊपर आंटी, करण भाई, भाभी मजा आई ना? एकदम। चलो अब खा लेना तो सबको मैगी खा लेना, तो फिर मिलते हैं। नहीं ब्लॉग एंड कर देते, कर दो, पता ना अब कुछ नहीं है। अभी रात के 9 बज चुके हैं और हम लोग सापुतारा को कहते हैं अलविदा। सापुतारा से निकलते हैं अब घर के लिए। चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। लेट्स गो।